नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं सुरेंद्र प्लम्बर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल प्लम्बर वीडियो। दोस्तों, हमने यहां पर वॉश बेसिन के नीचे ब्रास का बोतल ट्रैप न लगा करके न ही हमने वेस्ट पाइप का प्रयोग किया है। दोस्तों, हमने यहां पे बोतल ट्रैप का पॉइंट जो दिया था 18 इंच पे, उसके ऊपर हमने सिर्फ 4 आइटम लगाए हैं दोस्तों, और बहुत ही आसानी से इसको लगा सकते हैं। इसको जब चाहो आप अलग कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमने 1 इंच CPVC का पाइप यूज़ किया है। दोस्तों, 1 इंच CPVC का ही एल्बो है और 1 इंच CPVC का ही यूनियन है दोस्तों। और ये FT हमने 1 इंच का ही यूज़ किया है दोस्तों। ऊपर 1.25 इंच की जाली लगी है दोस्तों। 1.25 इंच की जाली में हमने टैप रोल लगा कर इसको FT, जो प्लेन FT आता है दोस्तों, वो हमने इसमें हाथ से कस दिया है। उसके नीचे जो है हमने यूनियन का प्रयोग किया है दोस्तों। अब आप सोच रहे हो कि यहाँ पे यूनियन की कोई आवश्यकता ही नहीं थी, तो यहाँ पर यूनियन का प्रयोग क्यों किया गया दोस्तों। अगर आपको ये कभी इसको हटाना हो दोस्तों, इसको खोलना हो, ये सफाई करनी हो या वेस्ट जाली बदलनी हो, तो आप यूनियन को 2 हिस्सों में करके ऊपर का हिस्सा खोल सकते हो और नीचे का हिस्सा भी आप खोल के इसकी सफाई भी कर सकते हो दोस्तों। इसलिए यहाँ पर यूनियन का प्रयोग किया गया है दोस्तों। यूनियन को आप आसानी से हाथ से ही आप कसाई दे दोगे तो ये लीकेज नहीं होता है दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है। और ये बोतल ट्रैप का जो पॉइंट है, ये पहले ही 18 इंच पर दिया हुआ था फर्श पर, और यहाँ पर आप M-सील की सहायता से भी इसको फिक्स कर सकते हो या रबड़ रिंग लगा करके भी आप यहाँ पर इसको फिक्स कर सकते हो। ये लीकेज नहीं होगा दोस्तों। तो कैसा ये आपको हैंडमेड जो घर पे बना हुआ ये बोतल ट्रैप है दोस्तों, इसको अलग करना भी आसान है और खोलना भी आसान है। तो ये कैसा लगा वीडियो कमेंट ज़रूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।